अनबॉक्सिंग रिव्यू शॉपिंग ब्लॉग। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं निशा राम आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस चैनल नायरा रियांश की दुनिया में। और बताइए कैसे हैं सभी लोग। गाइस, फेस्टिवल का सीज़न चल रहा है, एक के बाद फेस्टिवल आ रहे हैं। अभी रिसेंटली राखी गया, फिर जन्माष्टमी गया। तो आप लोगों ने ये त्यौहार कैसे मनाए बताइए मुझे, क्योंकि मैंने जो त्यौहार सेलिब्रेट किए वो आप लोगों के साथ शेयर भी किए। जन्माष्टमी उतने अच्छे से मैं सेलिब्रेट नहीं कर पाई, पर राखी के मैंने वीडियोस आप लोग के साथ शेयर किए। आई होप कि वो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और इसी जो फेस्टिवल के सीज़न में है तो थोड़ी बहुत शॉपिंग तो बनती है, तो मैं भी शॉपिंग गई थी और कुछ शॉपिंग लेके आई हूँ और मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि क्या शॉपिंग लाई हूँ। इसीलिए भी शेयर करना ज़रूरी बन जाता है कि कुछ ना कुछ इसमें भी काम की बातें होती हैं। तो मैं चाहती हूँ कि वो सब बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ और ज़रूर करूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या शॉपिंग की है। तो मैं दिखाती हूँ आपको कि मैंने क्या शॉपिंग की है। ये बॉटल्स देख रहे हैं आप लोग। ये बॉटल्स जो है नॉर्मल बॉटल नहीं है, इनको सिपर के नाम से जाना जाता है। और ये बेबी प्लस की ब्रांड है, बहुत ही अच्छी ब्रांड है। मैंने सफारी मॉल से ली है, अभी ऑफर चल रही है। और ये ओनली मुझे ये 10 दिरहम में मिली है, चाहे ये हो चाहे ये हो। और ये दोनों जो बॉटल हैं देख रहे हैं आप, ये अलग अलग डिज़ाइन की हैं, अलग अलग इसमें कुछ वेरिएशन है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। 2 बॉटल मैंने खोल के रख ली है। टोटल मैंने 4 बॉटल लेके आई हूँ, 2 पिंक 2 ब्लू। तो जिसमें से मैंने एक एक खोली है वो मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसी है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये बोतल मैंने खोल ली है, 10 दिरहम की पड़ी है। और ये देखिए, ये सिपर है, इसमें निप्पल की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब होता क्या है मैं वो आपको बताती हूँ। मैंने रिसेंटली आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करे जिसमें मैंने दिखाया कि मैं नायरा रियांश के लिए मग लेके आई हूँ, ग्लास लेके आई हूँ। ओके, लेकिन जब उनको ये डायरेक्ट निप्पल के बाद हम देते हैं तो बच्चे उस चीज़ को पी ही नहीं सकते, पी ही नहीं पाते। वो क्या करते हैं कि थोड़ा सा पिया और उलट दिया, थोड़ा सा पिया उलट दिया। चाहे वो पानी ले लो, चाहे जूस ले लो, चाहे मिल्क ले लो, कुछ भी चीज़ हम दे वो गिराएंगे ज़रूर। कोई भी बच्चा ऐसे ही करता है। तो उनकी अच्छे से अच्छी ट्रेनिंग हो दोस्तों, अच्छे तरीके से वो ट्रेन हो, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा वो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि इस तरीके का मैं लेके आई हूँ। वो मैं उन्हें बाद में इंट्रोड्यूस करवाऊँगी, क्योंकि मैंने करके देखा तो प्रॉब्लम होती है। तो उसका एक आइडिया ये है कि इस तरीके से जब आपका बच्चा 1 से 1.5 साल का हो जाए और आप चाहते हैं कि निप्पल को जो है अब हम निप्पल से उसे हटा दें और उसे हम इस तरीके से फीडिंग करवाएं, दूध पिलाएं या पानी पिलाएं, तो ये है सिपर। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से ही रहता है। इसके अंदर से जो भी मिल्क या वाटर आप दे सकते हैं, इस तरीके से वो आएगा। ये इसका जो है कप होता है, इस तरीके से क्लोज हो जाता है। तो बाद में जब बच्चा पी ले तो हम क्लोज भी कर सकते हैं। तो काफ़ी आसानी रहती है दोस्तों। और एक जो ये सिस्टम है, ये देख सकते हैं, ये नली वाला सिस्टम है, अंदर से इसकी नली है। स्कूल में हम जाते थे ना, याद है आपको वो टाइम कि जो नली वाली बॉटल आती थी, मिल्टन की आती थी, चाहे सिंपल आती थी, और उसे खोला और हम पी लेते थे। सेम वैसा ही कुछ आजकल किड्स के लिए भी आने लगा है, जब वो स्कूल भी नहीं जाते उसके पहले ही। तो ये एक अच्छा आइडिया है, ये इस तरीके से है और ये यहाँ से ओपन हो जाता है। ये देख सकते हैं, ये ओपन हो गया है। इसमें बच्चे सामने देख के बच्चे को पिलाइए, हैबिट डालिए, उसके बाद उसको इस तरीके से वो अंदर चला जाएगा और क्लोज हो जाएगा, फिर कुछ भी नहीं गिर सकता। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। तो ये मैंने लेके आया है, चाहे मैं इसमें वाटर दे दूंगी, चाहे इसमें और इसमें मिल्क, दोनों तरीके से मैं उन्हें रेडी करना चाहती हूँ। देन उसके बाद आप उसे कप से पिलाइए, ग्लास से पिलाइए, तो ये अच्छा ऑप्शन है। तो मैं लेके आई हूँ ऐसे 4 बॉटल, देख सकते हैं। और प्राइस जो है वो है 10 दिरहम, है ना। बहुत अच्छा, जो भी लेना चाहता है वो सफारी मॉल में जाकर देख लीजिए, शारजा में चाहे दुबई में, किसी भी ब्रांच में जाकर आप इसे इजीली ऑफर में ले सकते हैं। बेबी प्लस अगर आप ऑनलाइन जाएंगे तो आपको काफ़ी महंगी पड़ेगी।
अब उसके बाद मैंने क्या लिया है वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, जैसे टिफ़िन बॉक्स होता है ना, वैसे ही ये स्नैक्स कंटेनर है बच्चों का। इसमें 4 कंटेनर है, 1 2 3 4। इसमें जो चाहे आप वो रख सकते हैं, चाहे फ्रूट्स रख लीजिए, चाहे लिटिल क्वांटिटी में कुछ उनकी टॉफ़ियाँ रख लीजिए या खाना रख लीजिए, जो भी चाहे वो आप इसे लेके जा सकते हैं और अपने बच्चों को बाहर खिला सकते हैं। तो ये बहुत ही क्यूट सा अच्छा सा लगा, तो ये मैं लेके आई। ये भी ओनली और ओनली मुझे 10 दिरहम में मिला। बेबी प्लस का है ये भी। अब मैं इसको थोड़ा सा आपको ओपन करके बताती हूँ कि ये कैसा है। तो देखिए, ये कर लिया है मैंने ओपन। ये देखिए 1 2 ऐसा सब खुल जाएगा, बहुत ही अच्छा है। ऐसे 4 पीसेस हैं और ऐसे करके इसे लगा लेना है। और ये क्या क्यूट सा कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है ना। आप भी इस तरीके से ले सकते हैं और अपने जो इनका जो एक बैग होता है, डायपर बैग के नाम से हम जानते हैं, जब उसमें हम बच्चे को कहीं बाहर लेके जाएं तो ये भी रख लें, ईजिली आ जाता है, छोटा सा है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि और मैंने उनके लिए क्या लिया है। ये देख सकते हैं, ये 2 स्पून लिए हैं मैंने उनके। ये भी बेबी प्लस के हैं, ब्रांड हैं और बहुत ही अच्छे मिले हैं। 2 मिले हैं, एक ग्रीन में है, एक पर्पल में है। तो ये मैंने लिए हैं उनके लिए और ये मुझे मिला है 12 दिरहम 50 फिल्स में मिले हैं। थोड़ा सा महंगा है बट अच्छा है, ब्रांड है तो अच्छा ही है। ये लिए हैं। उसके बाद मैंने उनके लिए ब्रश लिए हैं। ब्रश जो है ये मैं 3 टाइम लेके आ रही हूँ उनका, ये तीसरी बार है, क्योंकि वो बहुत जल्दी जल्दी ख़राब कर देते हैं। और ऐसा माना जाता है, ऐसा कहा जाता है कि चाहे बड़े हों चाहे छोटे हों, 6 महीने 4 महीने उसके बाद ब्रश को हटा देना चाहिए, दूसरा न्यू ब्रश यूज़ करना चाहिए। तो उसके जो ये ब्रसल्स हैं वो ख़राब हो गए थे उनके, तो ये मैं लेके आई हूँ। ये भी ब्रांड का है, बहुत अच्छा है। सनस्टार का ब्रश लेके आई हूँ मैं ये उनके लिए। और ये जो इसकी जो कीमत है दोस्तों वो 12 दिरहम 50 फिल्स की है। अगर बात करें इंडिया में तो अप्रॉक्स 250 रुपीज़ का एक ब्रश ये आएगा। तो ये 2 ब्रश लिए हैं मैंने, अच्छे लिए हैं ब्रांड के। तो ये है एक येलो में और एक जो है वो पिंक में, काफ़ी अच्छे हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी, हाँ ये जो ब्रश का है ये मैंने आपको बताया ना, तो ये जब टिप निकल जाते हैं, मेरे ख्याल से जब बच्चा आपका 1.5 साल का हो जाता है तो काफ़ी सारे उसके टिप आ जाते हैं। अगर आपको लग रहा है कि काफ़ी सारे टिप आ गए हैं तो ज़रूर उन पे ब्रश उनका चालू करें, थोड़ा थोड़ा उनको आदत डालें। ज़रूरी भी है, वो कुछ भी चीज़ खाता तो क्लीन हो जाता है। उसमें पीछे ये जो है क्लीनर का भी आता है, जिससे उसकी जो जीभ है उसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं आप, क्योंकि काफ़ी मिल्क या कुछ खाने भी लगते हैं तो वो लगा रहता है। देन उसके बाद जो मैंने लिया है वो मैं बताऊंगी। ये बहुत अच्छी चीज़ है, फ़ायदेमंद है, सोचने वाली चीज़ है। ये देखिए, ये बच्चों का टूथपेस्ट जो है वो हमें बच्चों का ही इस्तेमाल करना चाहिए। काफ़ी सारे ब्रांड अवेलेबल हैं जो बच्चों के एक से एक टूथपेस्ट निकाले हैं, क्योंकि हमें अपना वाला जो हम टूथपेस्ट इस्तेमाल करते हैं वो नहीं देना चाहिए। उसमें काफ़ी सारे केमिकल रहते हैं जो ज़्यादा क्वांटिटी में रहते हैं, जो अपने लिए तो ठीक है ओके, लेकिन जो बेबी होता है वैसे ही उसके जो है कहते हैं मिल्क के टीथ होते हैं, तो वैसे ही वो थोड़े से सेंसिटिव होते हैं, नाजुक से होते हैं। तो इतना जो तेज़ वाला है जिसमें ज़्यादा क्वांटिटी में जो है केमिकल है, जो चीज़ें हैं वो उन्हें ना दे के हम ये बच्चों वाला सेंसिटिव वाला जो टूथपेस्ट है वो लाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। ये मैंने जो लिया है मिल्क टिथ के नाम से है, ये 0 से 2 इयर्स के लिए है। ये एक्वा फ्रेश का है ये, और जेंटल प्रोटेक्शन फॉर बेबी फर्स्ट टिथ, मतलब जो दूध के दांत हैं उनके लिए ही बहुत अच्छा है। और इसकी जो कीमत है ना दोस्तों, ये भी मुझे बहुत महंगा पड़ा है। इसकी कीमत मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे तो शो नहीं हो रही है इसकी कीमत, लेकिन जहाँ तक मैं याद करूँ तो ये मेरे ख्याल से 15 से 16 दिरहम में मुझे मिला है ये पेस्ट।
पर अच्छा है, ज़्यादा चलेगा। और बच्चों के लिए तो नो कम्प्रोमाइज़। तो अगर आप यहाँ पे रहते हैं तो आप यहाँ पे ये ब्रांड देख सकते हैं। और अगर आप इंडिया में रहते हैं, छोटी जगह भी रहते हैं, तो आजकल कोई भी सुपर मार्केट और ग्रोसरी बहुत सारी वहाँ पे भी अवेलेबल है, तो वहाँ पे चाहिए। और बच्चों ही वाला जो पेस्ट है वो इस्तेमाल करिए, बहुत अच्छा रहता है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि और मैंने क्या लिया है। इसके बाद मैंने ये लोटस का वाइट ग्लो लिया है अपने लिए, डे और नाइट का। ये मेरे पास जो है ख़त्म हो गए थे, तो अच्छी ऑफ़र चल रही थी, तो ये मुझे मिला है। मेरे ख्याल से 15 से 16 दराम में मुझे ये दोनों मिल गए। तो आप भी जा सकते हैं सफारी मॉल, और वहाँ पे ये ऑफ़र अभी चल रही है। जो दुबई में रहते हैं, शारजा में रहते हैं, उनकी बात कर रही हूँ। तो और जो इंडिया में रहते हैं वो भी ये ब्रांड यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा है। तो मैंने ये लिए हैं, मेरे फेस पे मैं लगाती हूँ। डे क्रीम और नाइट क्रीम बहुत अच्छा रहता है। हर्बल्स का है ये, और अच्छी स्किन रहती है मेरी इसको लगाने से। तो ये दो। इसके बाद मैंने जो लिया है, और ये जो है हेयर मास्क क्रीम है, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताई थी, मेरी ऑर्गेनिक की है, जो ये मेरे पास ख़त्म हो गई थी। इस बार मैंने थोड़ा सा इसका चेंज किया है, कोकोनट का लेके आई हूँ। पिछले बार शायद ऑलिव का था, इस बार कोकोनट का हेयर मास्क लेके आई हूँ। और उसके बाद जो मैंने लिए वो हेयर मास्क जो है वो 12 दिरहम 50 फिल्स का मुझे मिला हुआ है। और इसके बाद मैं लेके आई हूँ, बहुत ही अच्छी चीज़ लेके आई हूँ, ये देख सकते हैं आप, वीडियो के लिए मोबाइल स्टिक लेके आई हूँ। ये फ़िलिप्स की है, 59 दिरहम की इसकी कॉस्ट है, पर ऑफ़र चल रही थी। और ऑफ़र में मुझे कितने का मिला बताइए, कैसे गैस करेंगे? भी बताना पड़ेगा कि इसकी क्या प्राइस है। इसकी प्राइस जो है ओनली और ओनली मुझे 16 दिरहम में मिली। जी हाँ दोस्तों, ये मैंने ओपन कर लिया है। इसमें जो है मैं दिखाती हूँ आपको, इसमें वायर का ऑप्शन है। ये वायर जो है वो नीचे मोबाइल में लगा होगा, और ये यहाँ पे बटन है इसके थ्रू चेंज करते जाएंगे इसे। ये बहुत ही अच्छा मिला है मेरे वीडियोस के लिए, क्योंकि मैं अगर बाहर कहीं जाऊँ तो मेरा मोबाइल जो है वो हिलता है, तो वो ना हिले, क्योंकि आप धीरे धीरे जब वीडियो बनाते जाते हैं तब आप बहुत कुछ सीखते हैं। तो मैंने भी सीखा है कि नहीं, ये भी होनी चाहिए सेल्फी स्टिक, और जिससे वीडियोस बनेंगे मेरे तो वो हिलेंगे नहीं। तो ये लिया मैंने। इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि और मैंने क्या लिया है। ये मैंने एवेन्यू नेचुरल्स का फेस वॉश लिया है, पपाया का, बहुत ही अच्छा होता है, मैं यूज़ करती हूँ इसे। तो मैंने 2 लिए हैं, ऑफ़र में मिल रहे थे मुझे मिले हैं ये ऑफ़र में 15 दिरहम के 2 मिले हैं, तो मैंने ये 2 लिए हैं। और इसके बाद मैंने लिए हैं मेरे बच्चों के लिए ये स्नैगी के डायपर्स। इसमें एक में है 54 पीसेस, एक्सेल है ये, 13+ kg का। तो ये मैंने जो है ये 2 बंडल्स लिए हैं, ये देख सकते हैं, 2 पैकेट लिए हैं, क्योंकि मुझे बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं उनके ये। तो मैंने ये लिए हैं। तो अभी भी ये ऑफ़र सफारी मॉल में चल रही है, बहुत कम प्राइस में, कभी 37 में होता है, कभी 39 में होता है। और जो एक्सेल है वो 54, तो काफ़ी अच्छा चल रहा है। और ये मेरे ख्याल से जो है स्नैगी वो इंडिया की ब्रांड है, और यहाँ पे भी आती है, और काफ़ी अच्छा इसका रिज़ल्ट है। मैं खुद यूज़ कर रही हूँ, तो उसको देख सकते हैं आप लोग। और प्लस में आपको बताऊँगी कि मैंने फिर से नायरा नियांश के लिए टॉयज़ लिए हैं, और जो टॉयज़ लिए हैं वो आज तो आपको बहुत अच्छे लगेंगे आज के भी। टेन ये है वो खूबसूरत सा टॉयज़, कैक्टस बना हुआ है, और इसकी आईज देखिए, इसका जो है लिप भी है, और इसकी एक खासियत है, वो क्या है, बहुत ही प्यारी, वो मैं आपको दिखाती हूँ। दोस्त मेरा, ये जो मेरा दोस्त है कैक्टस, ये आप लोगों को हेलो करेगा। कैक्टस हेलो करो। हेलो करेगा ये आप लोगों को। कैक्टस हेलो करिए। हेलो फ्रेंड्स, मेरे सारे व्यूवर्स को, हमारे सारे दोस्तों को। हाँ, सारे व्यूवर्स को हेलो बोलो। हेलो एवरीवन। तो ये है
जो आप बोलोगे वो ये रिवर्स मारेगा, और ये रिवर्स ही नहीं मारेगा, इसमें सेव भी हो जाएगा जो जो बोलेंगे, और बाद में इसे सुन सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा है, बट दुबई में मिल रहा है, ये एक मॉल से परचेस किया है, और ये म्यूज़िक भी निकालता है बहुत अच्छे अच्छे। तो बहुत ही अच्छा है, सब नायरा रियान सब इसे बहुत इन्जॉय कर रहे हैं। तो ये है, तो आप बताइएगा ज़रूर कि ये टॉयज़ आपको कैसे लगते हैं। उसके बाद जो उसकी प्राइस है वो अप्रॉक्स 30 दिरहम कुछ की है वो उसकी। और आप देख सकते हैं खिलौना छोटा हाथी, बहुत ही क्यूट है, बहुत ही प्यारा है और बहुत ही अच्छा है, और ये चलता है तो बहुत ही प्यारा लगता है। मैं दिखाती हूँ आपको। बहुत ही प्यारा चलता है ये, बहुत ही प्यारा रोटेट होता है नीचे, अगर इसे चलाएंगे तो बहुत ही प्यारा लगेगा। ये भी 25 प्लस है, ये हाथी का जो है 25 ग्राम 50 फिल्स का, बहुत ही क्यूट है, बहुत ही प्यारा है। तो ये जो 2 टॉयज़ हैं वो लिए हैं बच्चों के लिए, ताकि बच्चे खेलें और इन्जॉय करें। और मैं फिर आप लोगों से दोबारा कहूँगी कि अगर आप लोग ले सकते हैं तो बच्चों को ज़रूर इस टाइप के टॉयज़ दें। जो मेरा फोकस रहता है कि मैं जब भी इस टाइप की कोई वीडियो बनाऊँ और बच्चों के टॉयज़ लाऊँ तो आप लोगों को दिखाऊँ कि इससे उनका जो है वो नॉलेज गेन होता है, और उनमें उनकी जो जागरूक कहते हैं, जो दिमाग की शक्ति है, एक्टिव होते हैं वो, और तरह तरीके की चीज़ें उनका माइंड सीखता है, डेवलप करता है। क्योंकि जो ये टाइम है वो बच्चों को डेवलप करने का टाइम है, तो ज़रूर ऐसी ऐसी चीज़ें आप उन्हें दे सकते हैं, तो ज़रूर दीजिए, वो बच्चों के लिए बहुत अच्छा है। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो था आज का कुछ इस तरीके से, और मैं कोशिश करूँगी कि अपने कुछ जो होम्स के ब्लॉग्स हैं, मेरे जो ब्लॉगिंग भी मैं अच्छी तरीके से करूँ, कुछ बाहर के भी वीडियोस लेके आऊँ, कोशिश रहेगी मेरी जारी। थोड़ा सा मैं अभी कुछ कामों में फंसी हुई हूँ, इसलिए प्रॉपर बाहर नहीं जा पा रही। कुछ टाइम बाद मैं आप लोगों को बाहर का भी एक से एक टूर करवाने वाली हूँ, और दुबई के बारे में काफ़ी सारी चीज़ बताने वाली हूँ, घुमाने वाली भी हूँ, लेकिन तब तक थोड़ा सा करना होगा इंतज़ार। और एक बात दोस्तों ये कहना चाहूँगी कि आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट मुझे मिल रहा है, उसके लिए मैं आपका जितना दिल से धन्यवाद करूँ उतना कम है। मेरे FBs में जो है डेली के कम से कम, अगर ना कहूँ तो 100 मैसेजेस आते हैं। जी हाँ दोस्तों, और बहुत ही अच्छी अच्छी फील्ड के अच्छे अच्छे लोगों से मैसेज आते हैं, जो जुड़ाव बन रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। चाहे वो इंस्टाग्राम से हो, चाहे वो आप लोगों से हो, बहुत सारा प्यार मिल रहा है। और जल्दी ही मेरे जो है 300 सब्सक्राइबर को मैं टच करूँगी, हिट करूँगी। जी हाँ दोस्तों, तो ये सब आपकी बदौलत है, और जो प्यार से मिल रहा है, अब जो मेरे व्यूज़ हैं वो बहुत अच्छे गेन कर रहे हैं, मेरे शॉर्ट्स वीडियो भी आप लोगों को पसंद आ रहे हैं। तो दोस्तों बस इसी तरीके से अपना प्यार और विश्वास निशा पे बनाए रखिए कि निशा कुछ और अच्छा कर पाए और आप लोगों को खुश कर पाए। बस यही मेरी जो है वो कोशिश रहेगी कि आपको मैं जितना से ज़्यादा हो आप लोगों को खुश रख सकूं, और मेरे वीडियोस देख के आपको एक अच्छी फीलिंग्स आए। चलिए दोस्तों, इसी बातचीत के साथ निशा को दीजिए इजाज़त, फिर मिलती हूँ आपसे। टेक केयर, बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोस।